एक गांव में एक गरीब किसान रहता था। एक दिन उसके घर की मुर्गी ने सोने का अंडा दिया। किसान हैरान होकर उसे बाजार में बेच आया और खुशी खुशी घर लौटा। अगले दिन फिर मुर्गी ने सोने का अंडा दिया। यह सिलसिला रोज चलने लगा। किसान धीरे धीरे अमीर हो गया, पर उसका लालची दिमाग शांत नहीं हुआ। उसने चाकू लिया और मुर्गी का पेट चीर दिया, लेकिन अंदर कुछ नहीं था। मुर्गी मर गई। किसान पछताने लगा, लेकिन अब बहुत देर हो चुकी थी। सीख: लालच बुरी बला है, संतोष में ही सुख है।